मधुमक्खियों की बनी बनना की आवाज कब आती है? मधुमक्खियां जब उड़ती हैं तो उनके पंखों की गति बहुत तेज होती है। यह गति लगभग 200 बार प्रति सेकंड होती है। इस तेज गति से पंखों का कंपन होता है जिससे एक आवाज उत्पन्न होती है। इस आवाज को ही मधुमक्खी की बन्नी बनना की आवाज कहा जाता है। मधुमक्खियों की बन्नी बनना की आवाज की तीव्रता पंखों की गति के साथ बढ़ती है। जब मधुमक्खियां उड़ती हैं तो उनकी पंखों की गति सबसे अधिक होती है, इसलिए इस समय उनकी आवाज सबसे तेज होती है। जब मधुमक्खियां आराम करती हैं तो उनकी पंखों की गति कम होती है, इसलिए इस समय उनकी आवाज भी कम होती है। मधुमक्खियों की बन्नी बनना की आवाज एक तरह का संचार है। मधुमक्खियां इस आवाज का इस्तेमाल एक दूसरे से बात करने के लिए करती हैं। वे इस आवाज से एक दूसरे को भोजन के स्थान, खतरे या अन्य जानकारी बताती हैं। मधुमक्खियों की बन्नी बनना की आवाज एक अनोखी और सुंदर आवाज है। यह आवाज हमें बताती है कि मधुमक्खियां एक समृद्ध और सक्रिय जीवन जीती है।